सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। आई होप आप सब अच्छे होंगे, मज़े में होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ मॉर्निंग में मैं बना रही हूँ चाय और इधर तैयारी कर रही हूँ चीला बनाने की, आटा सूजी मिक्स करके और इसके साथ ही अजवाइन, नमक और प्याज भी ऐड कर दिया क्योंकि अनुष्का को टिफ़िन में देना है ना, तो ज़्यादा मसाले वगैरह नहीं ऐड किए हैं मैंने, उनको सिंपल ही पसंद आता है। थोड़ी देर बाद मैंने बना लिया था चीला, ये देखिए बैटर सब फैला के। और फ्रेंड्स, चाय वगैरह पीने के बाद मैं यहाँ पे ये प्रोटीन शेक है जो मैं कभी कभी ले लेती हूँ जब मेरा मन होता है। कभी कभी शेकर में पीती हूँ, कभी कभी ग्लास में ही। और उसके बाद यहाँ को मैं अनुष्का को नहला दिया था, उनको जुकाम हो गया है तो बोल रही थी ठंडा लग रहा है, उठ रही थी। इसके बाद जाएंगी ये दवाई लेने क्योंकि खांसी और जुकाम इनका सही ही नहीं हो रहा है। 2-3 बार दवाई आ गई है, तब भी देखते हैं, जाते हैं लेके आते हैं दवाई। और उसके बाद इनको मैंने रेडी कर दिया था तो गई थी, ये दवाई लेके आ गई हैं, उछल कूद मचा रही हैं। थोड़ी देर के लिए भी चली जाती हैं तो लग रहा सब छूट जाता है। और यहाँ मैं तैयारी कर रही हूँ लंच की। बनाया है मैंने लौकी की सिंपल सब्जी और रोटी। और फ्रेंड्स, मैं ये मैगी मसाला ज़रूर ऐड करती हूँ कोई सब्जी या खिचड़ी तहरी वगैरह बनाऊँ तो। और यहाँ पे चावल वगैरह भरना था, चीनी वगैरह, तो मैं वही भर रही थी। उसके बाद ये कपड़े धोए थे मैंने कल, तो ये भी फ़ोल्ड करना था, तो मैंने सोचा जल्दी से फ़ोल्ड कर लेती हूँ। और यहाँ मैंने अलग अलग सब कपड़े फ़ोल्ड कर लिए हैं। अनुष्का और अपने साड़ी वगैरह थी जो मैं पूजा वगैरह में पहन के गई थी, और अनुष्का की ड्रेस वगैरह भी वॉश की थी मैंने। एक साथ बहुत सारे काम हो जाते हैं, कपड़े वॉश करो, फोल्ड करो, जो प्रेस करने वाले हों उनको प्रेस करो, यही कपड़े धोते यही रहता है। और फ्रेंड्स, गर्मी हो रही है तो मैं प्रेफर करती हूँ लाइट ही कपड़े पहनूँ, कॉटन या मैक्सी वगैरह। अगर सूट पहनूँ तो कॉटन, और मैक्सी तो होती ही कंफर्टेबल है, तो मैंने वही वेयर किया। जल्दी जल्दी से मैं फ़ोल्ड कर रही हूँ। अब अनुष्का आ जाएंगी तो फिर उनका काम करो, खाना वगैरह खिलाना है, इसलिए मैं जब मौका पाती हूँ तो काम निपटा देती हूँ जल्दी से। अभी अनुष्का लेके आई है दवाई क्योंकि इनकी खांसी सही ही नहीं हो रही है, ये देख सकती हूँ। और इनको सरप्राइज़ भी मिला है। क्या मिला है सरप्राइज़? रेज़र सरप्राइज़ मिला। क्या बना है दिखाइए। वाह, एलिफेंट बना हुआ है, डॉक्टर ने दिया है। वाह, उसको अनुष्का बॉक्स में रख रही है ना अनुष्का। सो फ्रेंड्स, मैंने आपसे बताया था कि मैंने साड़ी का जो लेस था उसका बेल्ट बनाने का सोचा है, तो बैठ गई हूँ मैं आज इसको बनाने के लिए। और जल्दी 5 मिनट में बन के रेडी हो गया था। ये मैंने कपड़ा लिया था, मेरे पास रखा हुआ था इसके नाप का, उसको कट करके मैंने इसमें अटैच कर दिया है, सिलाई लगा दिया है मैंने। वैसे मैं खाली लेस पे डोरी भी टक करके बांध सकती थी, पर मैंने सोचा अंदर से कपड़ा लगा दूंगी तो अच्छा रहेगा। ये मैं देखिए लगा दे रही हूँ कपड़ा। और इसके बाद मैंने डोरियाँ भी कट कर ली थी, तो डोरियाँ भी मैंने लगा दिया था दोनों ओर, थोड़ा सा लंबा काट कर। ये देखिए मैंने पट्टी लगा दी है पीछे की ओर, अब इसमें डोरियाँ लगा देंगे, ये देखिए। और 5 मिनट में बन के रेडी है हमारा बेल्ट, बनकर रेडी है। इसका फुल लुक मिलेगा आपको जल्द।